आओ बच्चों, आज आपको एक शरारती लड़के की कहानी सुनाएं। एक दफ़ा का जिक्र है, दूर एक गांव में एक लड़का जंगल में भेड़ चुराने जाया करता था। एक दिन जब वो भेड़ चरा रहा था तो इसको एक शरारत सूझी। वो उठा और गांव की तरफ दौड़ा और ज़ोर ज़ोर से मदद के लिए पुकारने लगा। जब वो गांव वालों के पास पहुंचा तो गांव वालों ने इससे पूछा, क्या हुआ? क्यों मदद के लिए पुकार रहे हो? जंगल में भेड़िए ने मेरे भेड़ों पर हमला कर दिया है। मेरी मदद करो। चिल्लू, जल्दी चिल्लू। ऐसा ना हो भेड़िया तुम्हारी भेड़ों को उठा कर ले जाए। जंगल जाकर लड़का बोला, मैं तो मजाक कर रहा था, यहाँ कोई भेड़िया नहीं है। ऐसा नहीं करते बच्चे, बड़ों के साथ मजाक नहीं करते। झूठ बोलना अच्छी बात नहीं होती। कुछ दिनों बाद लड़के ने फिर से शरारत का सोचा और गांव की तरफ भाग गया और आवाज़ें देने लगा कि कोई है जो मुझको भेड़िए से बचाए। क्या हुआ? क्यों मदद के लिए पुकार रहे हो? जल्दी चलो मेरे साथ, जंगल में भेड़िया आ गया है और मेरी भेड़ों को खा जाएगा। चिल्लू, जल्दी चिल्लू। जब गांव वाले जंगल पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वहां कोई भेड़िया नहीं। मैं तो मजाक कर रहा था, उधर तो कुछ नहीं है। ये सुनकर गांव वालों को गुस्सा आ गया। इतनी शरारत अच्छी नहीं होती। गांव में सब लोग काम छोड़कर उधर आ जाते हैं। बड़ों के साथ झूठ नहीं बोलते। एक दिन यही झूठ से तुम्हारा नुकसान होगा। ऐसा नहीं करते। चंद रोज बाद जब वो जंगल में भेड़ें चरा रहा था तो सच में भेड़िया आ गया और उसकी भीड़ पर हमला करने लगा। ये देखकर लड़का डर गया और चलाते हुए गांव की तरफ भाग गया। वो चिल्ला चलाकर गांव वालों को मदद के लिए पुकार रहा था। गांव वालों ने इसको देखा तो मुस्कुराकर एक दूसरे को कहने लगे कि ये फिर से मजाक कर रहा है, अब हमने कहीं नहीं जाना। और इस तरह इस दिन उसकी मदद के लिए कोई जंगल नहीं गया और भेड़िया उसकी एक भीड़ को उठाकर ले गया और उसका नुकसान हो गया। तो बच्चों, इससे हमको ये सबक मिलता है कि झूठे शख्स पर कोई यकीन नहीं करता, इसलिए हमेशा सच बोला करें। तो कैसे लगी आपको हमारी कहानी? अगर अच्छी लगी हो तो हमको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप और अच्छी कहानियाँ देख सकें। शुक्रिया।